જામનગરમાં સાધરા કોલોની પાછળ સિદ્ધિ વિનાયક સોસાયટીમાં એક બંધ મકાનમાંથી અસહ્ય દુર્ગંધ આવતા સ્થાનિકોએ જાણ કરતા પોલીસ તેમજ સ્થાનિક આગેવાનો દોડી આવ્યા હતા. આખરે મકાનની અંદર જઈ તપાસ કરતા પશુ પક્ષીઓના મૃતદેહો તથા કચરો મળી આવ્યા હતા. અમારા વિસ્તારમાં સિદ્ધિ વિનાયક સોસાયટીમાં લતાવાસીઓના અનેક ફોન આવેલા કે એક બંધ મકાનમાં અત્યંત દુર્ગંધ આવે છે કે રહેવાતું નથી, એટલે અમે સ્થાનિક સફાઈ કર્મચારીને સાથે રાખી જોયું, પણ મકાન પડતર અને બંધ હતું, એટલે સ્થાનિકવાસીઓને અને પોલીસવાળાને જાણ કરી પોલીસના અધિકારીઓ આવીને ચેક કર્યું, પણ અંદર મરેલ પશુઓ અને ડૂચો એકદમ પડતર હોવાથી અત્યંત દુર્ગંધ આવેલી હતી. પણ ફરી અમે સફાઈ કર્મચારીને બોલાવી આ જેનું ફર્યું છે એ અમે સફાઈ કરાવી નાખી, એટલે દુર્ગંધનો નિકાલ થઈ જશે. હું અન્ય કાંઈ બીજું કાંઈ છે નહીં, માત્ર પડતરના લીધે પક્ષીઓ અન્ન ગંદર હતા એની દુર્ગંધ આવતી હતી. આ મકાન કેનું છે ને આમાં કોણ રહેતું હતું કંઈ જાણવું? કોઈક રાઠોડ કરીને છે, પણ એ બે ત્રણ ભાઈઓનો કાંઈ પણ કોઈ વિવાદ હતો, એટલે અવડા સવડા કહે છે કે આની પાસે જ આવી જાય આની પાસે, પણ છતાં આજુબાજુમાં રહેવાતું નહોતું એટલે અમે પોલીસને બોલાવી. કેટલા વર્ષથી આ મકાન બંધ છે? મકાન તો 8-10 વર્ષથી બંધ પડ્યું છે, અને પોલીસને સાથે રાખીને પોલીસના અધિકારીઓએ ચેક કર્યું છે, અંદર કાંઈ એવું બીજું શંકાસ્પદ નથી, પણ પક્ષીઓ અને અન્ય ડૂચાઓ કેરણ જેવું પડેલું છે એની દુર્ગંધ આવે છે વરસાદના લીધે, તે અમે સફાઈ કરી નિકાલ કરાવી. જામનગરમાં રખડતા પશુઓની સમસ્યાને લઈ ફરી વખત તંત્રે પશુઓ પકડવાની કાર્યવાહી હાથ ધરી છે. પોલીસ બંદોબસ્ત સાથે કાર્યવાહી કરી કડક પગલાંની છાપ ઊભી કરવાનો પ્રયાસ થયો છે, પરંતુ પશુઓ પકડાય એ પહેલાં પશુ માલિકો તેમને હાંકી ગયા હોવાની ઘટનાઓને પગલે કાર્યવાહી નાટકરૂપ હોવાની ચર્ચા થઈ રહી છે. આયુર્વેદિક સિરપના નામે વેચાતા કેફી પીણાઓનું લાખો કરોડોનું માર્કેટ છે. રાજ્યમાં નશાનું નેટવર્ક તોડવા રાજ્યવ્યાપી ડ્રાઈવ અંતર્ગત પોલીસ દ્વારા કાર્યવાહીઓ થઈ રહી છે. દેવભૂમિ દ્વારકા પોલીસવડા નીતેશ પાંડેની આગેવાનીમાં પોલીસ કાર્યવાહીમાં ખંભાળિયાના ભાણખોખરી ગામના પાટિયા પાસે એક ગોડાઉનમાંથી લાખો રૂપિયાનું કેફી દ્રવ્ય પકડાયા પછી પોલીસે અમદાવાદના ચાંગોદરમાં સિરપની ફેક્ટરીમાં પણ રેડ કરી ફેક્ટરી સીલ કરી છે. એસપી નીતેશ પાંડેએ સમગ્ર કાર્યવાહી તથા આયુર્વેદિક સિરપના નામે ચાલતા નશાના નેટવર્ક વિશે માહિતી આપી હતી. હમારે માનનીય એચએમ સાહેબ કી જો એક સૂચના વારંવાર રહેતી હૈ કે ગુજરાત મેં જો નશાબંદી કા કાયદા હૈ ઉસકા કડકાઈ સે પાલન હો, ઉસી કે ભાગરૂપ જો હૈ જિલ્લા કી જો પોલીસ હૈ વો ભી ઇસમેં સમયસર ઇસકે લિયે ટ્રાય કરતી રહેતી હૈ. इसी के भागरूप हमारी एक एलसीबी की टीम जिसमें पीएसआई दे मुरारी थे और एलसीबी का स्टाफ गत 26/7/2023 को नाइट पेट्रोलिंग के दरमियान एक शंका था आइसपर मिली थी और आइसर में से 4000 जितनी जो है आयुर्वेदिक बोतलें मिली थी जिनको सीज़ किया. ये जो माल है ये एक स्थानिक चिराग भाई थुबाणी करके है जो कि माल भरत भाई नकुम से माल ये मंगवाता था खंभालिया और आसपास के एरिया में इसका वितरण करने के लिए. इसमें हमने फिर जानवर जोग दाखिल की साइंटिफिक टेस्टिंग के लिए, हमने सैम्पलिंग लेके मुद्दा माल का हमने एफएसएल भेजा और जो संबंधित अलग अलग जो कचहरियाँ हैं जैसे कि जीएसटी डिपार्टमेंट है, आबकारी विभाग है, उनसे हमने डॉक्यूमेंट्स का वेरिफिकेशन करवाया. उसके आधार पे पता लगा कि इन्होंने बेसिकली ये जो आयात निकास कर रहे थे वो बोगस बिल के आधार पे कर रहे थे, क्योंकि वो जीएसटी नंबर जो उन्होंने दिया वो है नहीं, बिना जो नेसेसरी जो परवानगी है उसके बिना ये लोग ये सारी प्रक्रिया कर रहे थे और ये आयात निकास उसके बिना कर रहे थे. इसी के आधार पर हमने 3 दिन पहले जो है आईपीसी की फॉर्जरी की अलग अलग कलमें जैसे कि 465 और प्रोहिबिशन एक्ट की अलग अलग कलमों के तहत एक गुनाह दाखिल किया जिसकी जो तपास है खंभालिया थाना इंचार्ज जोशी कर रहे हैं. उसमें उन्होंने हमने 3 आरोपियों का अब तक अटक किया है. मेन आरोपी भरत भाई नकुम का हमने 4 दिन का रिमांड लेके हमने इनकी जो 2 फैक्ट्रियां थी अहमदाबाद में चांगोदर बाजू उन पे रेड की और फिर वहां से हमने जो पूरी फैक्ट्री में जो मशीन है जो कि और भी वहाँ लगभग 3000 जितनी हमें बोटल्स मिली और बाकी जो रॉ मटेरियल जिससे ये लोग ये आयुर्वेदिक मटेरियल बनाते थे वो हमने कब्जा किया. अब तक टोटल मुद्दा माल की जो वैल्यू है वो 25 लाख जितनी होती है. इसमें बोटल्स की सिर्फ बोटल्स की कीमत 10,50,000 और मशीनरी की जो वैल्यू है वो जो है 4 लाख जितनी होती है. ये एक टिपिकल जो इनका मशीन था
आप देख सकते हैं कि एक सिंपल मॉडर्न डे मशीन है, इसके बारे में मैं भी आपको आगे डिटेल्स दूंगा। आपको पहले डिटेल्स देने से पहले मैं आपको थोड़ा सा जानकारी जो है ये आयुर्वेदिक बियर जो होता है उसके बारे में देना चाहूंगा। आयुर्वेदिक बियर का जो लेबल होगा बोतल का, जनरली ये होता है और इसमें अलग अलग औषधियां ऊपर लिखी हुई रहती हैं। इसमें नीचे लिखा रहता है कि इसमें सेल्फ जनरेटेड अल्कोहल जो कि 11% से ज़्यादा नहीं है, इतना है। अब आयुर्वेदिक जो अल्कोहल जो है, ये आयुर्वेदिक बियर जो है वो आयुर्वेदिक जो पद्धति होती है असरवा अरिष्टा, उसके मार्फत अलग अलग जड़ी बूटियों को एक पूरे टेक्निकल प्रक्रिया के हिसाब से मिलाया जाता है और उसमें जो अल्कोहल है अंदर से ही जनरेट होता है, उसी प्रक्रिया में जनरेट होता है और जो कायदे के हिसाब से 12% से ज़्यादा नहीं हो सकता। और फिर जो है इसको आयुर्वेदिक के हिसाब से अलग अलग जो जो रोग हैं उनके इलाज में इसका यूज़ किया जाता है। ये एक बहुत ही लंबी और जटिल प्रक्रिया है, बट ये जो पूरी गैंग थी, सिंडिकेट जो है, वो बिल्कुल एक मॉडर्न प्रोसेस में जो मशीनरी को यूज़ करके जो रॉ मटेरियल्स हैं जिसमें मेन एथेनॉल, पानी, सिट्रस एसिड, आर्टिफिशियल स्वीट और अलग अलग फ्लेवर्स को मिला के ये लोग ये प्रक्रिया में आयुर्वेदिक बियर बनाते हैं। ये बिल्कुल जो आयुर्वेदिक की जो पद्धति है उसका मिसयूज है और जो हमारे लॉज हैं उसका मिसयूज है। इसमें फूड एंड ड्रग की जैसे 25D फॉर्म चाहिए होता है, आबकारी विभाग का SA1 SA2 लाइसेंस चाहिए होता है, वो इनके पास नहीं है। एक रजिस्टर्ड पेड़ी होनी चाहिए, वो भी नहीं थी। और ये लोग जो हैं इतना एक इंश्योर करते हैं कि एक बोतल में 10% से ज़्यादा अल्कोहल ना हो ताकि कायदे का कहीं भी भंग ना हो। ये अल्कोहल बाहर से मिलाया जाता है बट जो कि सेल्फ जनरेटेड अल्कोहल है उसमें अंदर से ही उसकी प्रोसेस से ही अल्कोहल जनरेट होगी। हमने लगभग इसमें 840 लीटर जितना एथेनॉल पकड़ा, उसके आधार पर ये लोग जो है 17,000 जितनी जो है और बोतलें बना सकते थे जिसकी मार्केट वैल्यू जो है 26 लाख जितनी होती। इसका जो मेन आरोपी है वो भरत भाई नकुम है जो खुद एक एमटेक है अहमदाबाद से और पिछले 6 सालों से ये धंधा कर रहे हैं। उन्होंने इस धंधा में जो संकड़ा है बाकी लोग और इंटरनेट के मार्फत जो है ये पूरी प्रोसेस कैसे होती है और कैसे इसको बनाया जाता है वो सीखा। और ये लोग क्या करते हैं, ये आदमी जो है ये सौराष्ट्र, कच्छ और अहमदाबाद बाजू ये माल का वितरण करता था। ये लोग अपने कोई लोकल सप्लायर होता है उसको माल बेचते हैं और जो फिर लोकल सप्लायर है वो इसको अलग अलग पान गल्ला पे बेचते हैं। आजकल इसका अब्यूज़ बढ़ रहा है। हमारे इतना भी ध्यान पे आया कि पिछले कुछ सालों में ये पीकर एक्सीडेंट्स भी हुए, तो इस हिसाब से हमने ये जो कार्रवाई है की है और इसमें आगे की तपास चल रही है। सचोट समाचारों सौथी झड़पी मेळववा माटे आजे ज अमारी चैनल ने सब्सक्राइब करो। जय हिंद, जय हालार।